हाजिर हैं एक और नए इंटरेस्टिंग फैक्ट के साथ। आज जानेंगे अजीब घटना के बारे में जहां श्री कृष्णा के लिए भी फ्लाइट की टिकट बुक की जाती है। तो शुरू करते हैं बिना किसी चूल के। दुनिया में लोगों की भक्ति करने का अपना अपना अंदाज होता है, लेकिन एक शख्स जिनका नाम जॉर्ज है, मिस्टर जॉर्ज, अर्जेंटीना के रहने वाले हैं। ये भगवान श्री कृष्ण के इतने बड़े भक्त हैं, ये जहां भी ट्रैवल करते किसी भी कंट्री में अपने साथ वाली सीट श्री कृष्ण के लिए जरूर बुक करते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम पे मिलती रहे।